अस्सलाम वालेकुम जनाब। आज की जो मेरी वीडियो है आपको इधर काफ़ी गंद नज़र आ रहा होगा लेकिन गंद जो है वो बात यह है कि यहाँ पे हैं सर्दियाँ और मौसम यहाँ का है अजीब व गरीब किस्म का। तो मैं बनाने लगी हूँ अदरक की चाय अपने लिए। मैं आप लोगों को इसके फ़ायदे बताने लगी हूँ तो यकीन करें घंटा लग जाएगा, लेकिन मैं इन शॉर्ट जितने भी कोशिश हो सकती है मैं आप लोगों को इसके बेनिफिट्स बताती हूँ। ये बेसिकली तो सबसे बड़ी मेन वजह ये वेट लॉस में बहुत हेल्प करता है, और दूसरा ये बॉडी में जितनी इन्फ्लेमेशन होती है, सोजन होती है, हमारी जोड़ों में दर्द होती है, हमारे स्टमक में स्वेलिंग होती है, ये सब में बहुत हेल्प करता है। बहुत सिंपल सा तरीका है, अदरक ले लें। नॉर्मली इसको आप छील भी सकते हैं, इसको आप वो जैसे कद्दूकश नहीं करते वैसे भी कर सकते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करती हूँ कि मैं कुछ ना ज़ाया करूँ। मैं बहुत कहते हैं ना बस कारीगर बंदी हूँ मैंने अच्छी तरह इसके छोटे छोटे जहाँ से ख़राब था वहाँ से मैंने छील लिया। मैंने बहुत अच्छी तरह अदरक को साफ़ किया, रगड़ रगड़ के धोया, और देखिए मैंने इसके ना ऐसे छोटे छोटे से बारीक बारीक स्लाइसेस काट लिए। टेढ़े मेढ़े जैसे मर्ज़ी मुझसे कटे हैं, बस मैंने काट लिए। इसके स्लाइसेस काट के मैं ये करूँगी, मैंने कोई 5-6 ये 3-4 स्लाइसेस आपके 1 कप के लिए इनफ है, 1 कप पानी के लिए। तो मैंने इसको बार बार मैं जो थोड़ी सी आलकस कर लेती हूँ, मैंने इसको कटिंग करके रख लिया। और मैंने अब जब भी मैंने इसकी चाय बनानी है मैंने 3-4 स्लाइसेस डालने हैं, बॉईल करना है, और बस जी मेरी चाय तैयार। और जनाब ये है 2 कप पानी। 2 कप पानी में मैंने ये कुछ 10-15 स्लाइसेस डालनी है। तो ये मैं बनाने लगी हूँ अदरक की चाय। मैं प्रेफर करूँगी कि इसको सोने से पहले मैं पीऊँ, ताकि थोड़ी गले का दर्द, रेशा, बॉडी में पेन, एक जितना कुछ है उसे बहुत बेहतर हो जाता है। ठीक है, आप लोग देखें, 1 चाय का चम्मच मैंने लिया है शहद। मुझे चाय में, कहवों में इतना मीठा पसंद नहीं है, तो इसलिए मैं बहुत थोड़ा डालती हूँ। बस एक थोड़ा सा मैंने शहद लिया है ज़रा सा टेस्ट के लिए। ये आप थोड़ा सा 1 चम्मच चाय शहद इसके अंदर डाल दें, और बिल्कुल मैं इसके अंदर मैंने बिल्कुल थोड़ा सा मैंने नमक डाला है, बिल्कुल 1 चुटकी नमक डाला है मैंने। इससे नमक से ना एक बहुत अच्छा टेस्ट आता है। दूसरे नमक से जो हमारे गले में रेशा होता है ना, खांसी होती है, उसका बहुत फ़र्क पड़ता है। अभी जनाब आपने थोड़ा सा मैंने ये नींबू रख लिया साथ, बिल्कुल थोड़ा सा आधी चम्मच अंदर नींबू डाल दें। यहाँ पे नींबू ना यहाँ पे ऐसे होते हैं, देखिए यहाँ इतना बड़ा बड़ा नींबू है। ये हमारे इस तरह का छोटे छोटे, पता क्या होता है उसने, कहते हैं मीठे होते हैं ना, मीठे ऐसे होते हैं ये, लेकिन ये बहुत बड़ा नींबू होता है यहाँ पे। अच्छा ये देखिए, बस मैंने इसको डिब्बे में रख लिया। ये टेढ़े मेढ़े जैसे भी कटे हैं ना, और ये मैंने नींबू का स्लाइस, मैंने नींबू ना चौड़ा नहीं है, ये बारीक सा इसका स्लाइस काट के मैंने अंदर ही इसका डाल दिया है। ठीक है, अब ये खुद ही आहिस्ता आहिस्ता इसकी थोड़ी सी खटास मिक्स होती जाएगी। डिपेंड करता है, अगर आप लोग ने अंदर डालना है टोटली आप लोगों की मर्ज़ी, आप लोग जूस निकाल के डाल लें, स्लाइस डाल लें। मुझे बहुत खटास नहीं अच्छी लगती है। तो अच्छा, मज़े की बात बताऊँ, आप लोगों ने अदरक की शक्ल पे नहीं जाना, अदरक के फ़ायदों पे जाना है। हमारे यहाँ ना शक्लों को बड़ा कंसिडर किया जाता है, कहते हैं किड्डी सोनी है, उधर रंग कितना चिट्टा है सोनी का मेयार ना हमारे यहाँ चिट्टा रंग है। तो आपने इसके चिट्टे रंग पे नहीं जाना, आपने इसके सोनेपन पे नहीं जाना, आपने इसके फ़ायदों पे जाना है। अदरक के बहुत फ़ायदे हैं भाई, बहुत फ़ायदे हैं, लाजमी घर में होना चाहिए। चलें जी, इसके अंदर मैंने डाल दिया है अदरक का ये पानी। से बहुत अच्छी तरह से प्यार मोहब्बत से नमक को, शहद को, नींबू को, अदरक के पानी को ज़रा प्यार मोहब्बत से मिलजुल के एक फैमिली की तरह ज़रा से हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। ठीक है, और बस बड़े फ़ायदे हैं इसके, बहुत फ़ायदे हैं। आप लोग दुआएं देंगे मुझे जनाब, इसको पिएँ सर्दियों में तो स्पेशली रोज़ रात को। ज़रूरी नहीं है कि गला ख़राब हो, कोई मसला हो तो पिएँ, आप इसको वैसे भी पिएँ, बच्चों को दें। बच्चों को बहुत स्ट्रॉन्ग अदरक का टेस्ट नहीं पसंद, तो उनके लिए बिल्कुल थोड़ा सा डाल लें। ठीक है, और ऐसी मज़े मज़े की टिप्स लेने के लिए आप लोग बराए मेहरबानी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और बेल का आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलना। अगर भूले तो बादाम खाना, बादाम आजकल बहुत महंगे हैं, सर्दी हैं, इसलिए बेहतर ये है कि बेल का आइकन दबा दें ठीक है, ओके जी, अल्लाह हाफिज़।